ऐसा बैकग्राउंड म्यूजिक कहाँ से लाए जिसे अपने यूट्यूब इंस्टाग्राम पे यूज करने पर लाइफ टाइम कोई भी कॉपीराइट का रिस्क ना हो। और ये काम इतना टफ है कि एक सही बैकग्राउंड म्यूजिक ढूंढने में घंटों लग जाते हैं। तो मैं आपको एक ऐसा तरीका बताता हूँ, आपको घंटों भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आज इस वेबसाइट पे आपको फ्री बैकग्राउंड म्यूजिक, फ्री साउंड इफेक्ट, वीडियोस, फुटेज एंड फोटोज भर भर के मिलेंगे, जो कि आप कहीं भी यूज कर सकते हो लाइफ टाइम तक और कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। एंड इसमें आपको डिफरेंट मूड मिल जाएंगे जो आपके वीडियो के जॉनरा के हिसाब से बिल्कुल मैच करता होगा। एंड इसे आप बेफिक्र यूज कर सकते हो। तो सेव करो इस वीडियो को, क्योंकि ये कभी भी काम आ सकता है। नेक्स्ट वीडियोस के लिए फॉलो कर दो।